Pottery, the most ancient craft known to India for centuries, has reasonably become an inseparable part of the cultural fabric of India. Since the very beginning, pottery had an immense functional value in an average Indian household. Pottery enjoys its divine origin that evaluates it to a much deeper significance. A potter can boast of the glorious association with Prajapati, one of the titles of Brahma, the supreme creator. It is believed that Brahma created mankind from clay. According to another legend, during the marriage ceremony of Lord Shiva and Goddess Parvati, an earthen pot was required for the ritual. So Lord Shiva created a man from a bead of his necklace who molded Kumbh, or the first pot. His successive generations came to be known as Kumbhakar or Kumhar, a synonym for potter. Khurja, one of the smallest townships of Uttar Pradesh. Outwardly, this place looks most insignificant. But Khurja has made its name famous in home and abroad with its pottery industry. In fact, Khurja is said to be the biggest pottery market of Asia. The market has become extremely competitive. The result is striking innovations and adaptability of designs. Khurja has always something new to add to its pottery world. Either a new design, a new technique, or an entire different medium of pottery art. The shelves galore with shining pieces of porcelain and bone china. खुर्जा पोट्री में यहाँ पर करीब 500 यूनिट्स खुर्जा में हैं। उसके अलावा यहाँ वर्कर्स की अवेलेबिलिटी है, आसपास के गांव के वर्कर, शहर के वर्कर यहाँ पर हैं। उसके अलावा यहाँ पर मार्केट अब हो गया है, पूरे एवरीबडी नोज की भी खुर्जा में पोट्री इंडस्ट्री है, तो पूरे इंडिया से यहाँ पर कस्टमर आता है। टुडे ए वाइड रेंज ऑफ बायर्स कीप द मैन्युफैक्चरर्स बिजी throughout the year.
किसी ज़माने में यहाँ पर तैमूर लंग यहाँ से पास हो रहा था, उसके साथ कुछ कुमार परिवार चल रहे थे, उसमें से दो परिवार कुमार परिवार यहाँ रुक गए। वो जो रुके उन्होंने यहाँ पर वो रेड किले के ऊपर वही कुम्हार वाली मिट्टी के ऊपर पेंटिंग करके आइटम बनाने शुरू करी। उनको सेकेंड वर्ल्ड वार में कोई अच्छा ऑर्डर मिला, जब सेकेंड वर्ल्ड वार में ऑर्डर मिला उन्होंने उसको भी बनाया। उसके बाद यूपी गवर्नमेंट ने की निगाह उसके ऊपर गई, यूपी गवर्नमेंट ने यहाँ पे एक पोल्ट्री सेंटर खोला। पोल्ट्री सेंटर में उसने फिर पहले बीच में छोटा सेंटर था, बाद में वो जीटी रोड पर उसको बाहर ले आए, छोटी छोटी भट्टियाँ बना करके यहाँ पे ऑन हायर पर भट्टियाँ पकाने के लिए दी लोगों को, छोटे छोटे शेड बना कर दिए लोगों को ऑन हायर परचेज पर, उनके अंदर लोगों ने कच्चा माल बनाया। उसके बाद उसी भट्टी में जो गवर्नमेंट की भट्टी में माल पकाया, धीरे धीरे काम बढ़ा, लोगों ने अपनी यूनिट बनाने शुरू कर दिए। फिर कोल बेस यूनिट चले, कोल बेस यूनिट के बाद कोल बेस से क्वालिटी भी इतनी बढ़िया नहीं निकलती क्योंकि पॉल्यूशन की प्रॉब्लम में थी, लोगों ने अपने आप को मॉडर्नाइज कर लिया। अब ज़्यादातर यूनिट यहाँ पर ऑल फायर्ड यूनिट है, टनल क्लीन और शटर क्लीन, जो डीजल ऑयल से या फर्निस ऑयल से चलती हैं। Khurja pottery is basically an imported technique. It was first developed by enterprising Mongol artisans who combined Chinese glazing technology with Persian decorative arts. During its infancy, it was strictly used to make tiles, to decorate mosques, tombs, and palaces. But Khurja potters soon mastered the technique and started making daily household items. The traditional Persian designs were adapted to please a more sophisticated clientele. जैसे हम सिरेमिक बनाते हैं स्टोनवेयर पॉटरी, उसमें स्टोन्स 50% क्वार्स स्टोन, फेल्सपार स्टोन प्लस चाइना क्ले, दैट इज खड़िया मट्टी। उस खड़िया मट्टी को ही चाइना क्ले बोलते हैं, हमारे अपने इंडिया में बनती है। इस सबको बॉल मिल में ग्राइंड करते हैं 200 से 300 मैश तक। डिफरेंट यूनिट्स की अपनी डिफरेंट क्वालिटी है, जितना ज़्यादा मैश होगा उतनी क्वालिटी बेटर आती है। उसको हम मैश करते हैं, वो सॉल्यूशन तैयार हो जाता है। The story begins with the preparation of die casting. The liquid is made with perfection. The density has to be checked to get an ideal product. The mold is carefully put inside the die and left to set to perfect shape. Each item is individually handmade with painstaking effort. Extra care has to be taken in each and every production process because of the fragileness of the product. Before putting into furnace, the products have to be checked carefully. This is the final stage of quality checkup. The designing process begins with the initial stages of coloring. Khurja pottery
has seen lot many changes in its design and colors. मोगल पेंटिंग कहलाता है कि जो पेंटिंग है मोगल पेंटिंग में लोग बहुत ज्यादा चॉइस थी इसकी चलता भी इसी था बीच में मोगल पेंटिंग का काम बहुत डल हो गया और उसके अलावा और तरह का काम चलने लगा था अब दोबारा मोगल पेंटिंग की डिमांड है बाहर जितना भी माल जाता है वो 90% मुगल पेंटिंग में ही जाता है लोग मुगल पेंटिंग को ही पसंद करते हैं इसके कलर वगैरह सब ये हैं बल्कि ब्लू कलर जो है वो सबसे ज्यादा हमारे यहाँ चलता है मुगल पेंटिंग में भी ब्लू कलर की सबसे ज्यादा डिमांड है Artificial colors have made its way permanently in this potter's world. Gone are the days of natural colors. This change came gradually as the technology advanced and the market needed fast supply of products. But this alteration have not affected in the designing part. Even today, one can find the beautiful scheming of floral motifs. The items have to be cleaned delicately once they come out of furnace. In the final stages, the product is put in the glazing solution for a perfect finish. डिजाइनिंग बहुत चलती रहती है आजकल एक डिजाइन स्क्रीन पेंटिंग का चल रहा है जिसमें एक्सपोर्ट के अंदर बहुत ज्यादातर है उसमें किसी तरह की भी तस्वीर या कोई भी फोटो या किसी भी शहर का किसी भी अजूबे का फोटो उसके अंदर दे देते हैं और बिल्कुल वो उसी तरह का उसको प्रिंट हो गया था अब तो बनता है तो आइटम सब बदल गए तरीके बदल गए बनाने के मशीन भी अलग हो गई पहले जब ये स्टार्टिंग हुआ था कच्ची मिट्टी के बर्तन बनते हैं ना चाक पर बिल्कुल उसी तरह से सभी आइटम हाथ से बनता था और अब इसके सांचे वगैरह फ्रेम पेरिस और प्लास्टर के फ्रेम बनते हैं मोल्ड मॉडल बोलते हैं जिसको हमारे यहाँ वो बनते हैं और उसके बाद में ये माल बनता है जब इतनी माल में सफाई नहीं आती थी और अब माल की कंडीशन ये है कि यहाँ से एक्सपोर्ट होता है और बहुत ज़्यादातर लोग इसका एक्सपोर्ट कर रहे हैं बाहर से ऑर्डर बहुत आते हैं इसमें बहुत स्कोप है वैसे सिरेमिक्स में इसमें मार्केट सेगमेंट बहुत ज़्यादा वाइड है डिफरेंट मार्केट्स हैं अभी तक यहाँ पर इंडिया में हम लोगों ने ज़्यादा मार्केट टच नहीं किए हैं और बिकॉज वी आर इन एक्सपोर्ट सो वी हैव लॉट ऑफ स्कोप फॉर दैट सम ऑफ द फाइनेस्ट पॉटरी कैन बी फाउंड इन खुर्जा इट इज नोन फॉर इट्स रेंज ऑफ पॉट्स पेंटेड इन रेड ब्लैक एंड व्हाइट विद ज्योमेट्रिकल फ्लोरल एंड एनिमल पैटर्न्स खुर्जा इज ऑल्सो फेमस for the lustrous black finish of their tall oil and water jars. The Khurja pottery of Uttar Pradesh will remain famous for its unique shades and floral design.
Thank you.